हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हैप्पी टेक यूट्यूब चैनल में। दोस्तों मैं सिद्धार्थ आज आपको बताएंगे वीडियो रिंगटोन कैसे लगाएं। दोस्तों इसके लिए आपको प्ले स्टोर को ओपन करना है। दोस्तों यहाँ पर सर्च करना है वीडियो रिंगटोन। दोस्तों ये देखिए आपके पास ऐसा आइकन आएगा विंग। दोस्तों इसको हम इंस्टॉल कर लेंगे। दोस्तों मेरा पहले से इंस्टॉल है। दोस्तों इसको इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों हम इसे ओपन कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर गेट स्टार्ट पर क्लिक करना है। दोस्तों अब आपके पास ऐसा इंटरफेस आएगा और आपको यहाँ पर कोई इसे आप फेसबुक या गूगल अकाउंट किसी से भी लॉगिन कर सकते हैं। दोस्तों चलिए हम इसे गूगल अकाउंट से एक्टिव करते हैं। दोस्तों हम अपना ईमेल आईडी चूज कर लेते हैं। दोस्तों अभी वेटिंग है। दोस्तों यहाँ से अपना ऐसा आइकन आएगा, यहाँ से अपना परमिशन देना है। अलाउ सारे को अलाउ कर देना है। मेरा अलाउ है। दोस्तों यहाँ पर आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर चूज करना है। दोस्तों अभी आपके मोबाइल नंबर पर वेरिफिकेशन होगा। दोस्तों अब मेरा वेरिफिकेशन सक्सेस हो गया है। दोस्तों अब आपके पास ऐसा इंटरफेस आएगा। आप यहाँ से कोई भी अपना रिंगटोन कॉलर ट्यून सेट कर सकते हैं। चलिए हम सेट करके आपको दिखाते हैं। चलिए दोस्तों हम यहाँ से अपना चूज कर लेते हैं जिसको हमें रिंगटोन का सेट करना है। दोस्तों मेरा वीडियो लोडिंग हो रहा है। दोस्तों जब तक वीडियो लोडिंग हो रहा है तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दुनिया से मैं हारा। यहाँ से आपको सेट बटन पर क्लिक कर लेना है। दोस्तों यहाँ पर दे रहा इनकम वीडियो। दोस्तों क्लिक कर लेते हैं। दोस्तों अब आपके पास कॉल आएगा तो ऐसा बजेगा। दोस्तों अब यहाँ से अपना सेट आउट गोइंग चूज कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ से चूज कर लेते हैं। दोस्तों अब आपके पास ऐसा चूज कर लेना है। दोस्तों इनकमिंग कॉल में आपको दुनिया से मैं हारा तो आया तेरे। और दोस्तों आउटगोइंग में ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। रिंगटोन शो करेगा। दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी लाइक करें और सब्सक्राइब करें और मेरे चैनल को शेयर करें। वीडियो कैसी लगी आपको इसे ज़रूर से ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं। और इसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, यहाँ से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। धन्यवाद। वीडियो देखने के लिए आपको धन्यवाद।